जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने चैनल में जिसका नाम है योर फार्मासिस्ट। मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट कमलेश। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज हम जानेंगे मोंटलीवो सिरप के बारे में। आप सबसे मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप सभी के लिए मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं इसके केमिकल कंपोजिशन के बारे में। अगर आप इस सिरप को 5 ml कंटेन करेंगे तो आपको मिलेगा लिवोसिट्रिजिन डाईहाइड्रोक्लोराइड IP 2.5 mg, और जो दूसरी ड्रग है जिसका नाम मोंटेलुकास सोडियम IP 4 mg की क्वांटिटी में दोस्तों। और ये शेड्यूल H की ड्रग है। कृपया आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन खरीदें, सेल्फ मेडिकेशन ना करें। और दोस्तों बात करें इसकी कंपनी की, दोस्तों कंपनी कैंडिला फार्मास्यूटिकल दोस्तों काफ़ी फेमस कंपनी है। और बात करें प्राइस की तो 49 रुपीज़ है दोस्तों, काफ़ी सस्ती ड्रग है। और बात करें क्वांटिटी की है दोस्तों, ये 30 ml की यानी 30 ml की है कंटेनर दोस्तों। और दोस्तों बात करें इसके मोड ऑफ एक्शन की, जो पहली ड्रग है जिसका नाम लिवोसिट्रिजिन डाईहाइड्रोक्लोराइड, यह दोस्तों एक प्रकार का 3rd जनरेशन एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है दोस्तों। दोस्तों इसका लीवो फॉर्म होता है, जो हमारे जिसका सिट्रिजिन का एक एडवर्स इफेक्ट होता है, सडेशन या ड्राउजीनेस। तो इसमें लिवोसिट्रिजिन में वह इसका एडवर्स इफेक्ट नहीं होता। इसमें आपको ड्राउजीनेस इसमें बिल्कुल नहीं आएगा दोस्तों। और हम दोस्तों बात करें यह दोस्तों मेनली जो हमारे बच्चे दोस्तों उनके खांसी के दौरान कभी कभी आंख में पानी आ जाता है और रनिंग नोज बहुत ज़्यादा होने लगता है, और स्नीजिंग यानी छींकते बहुत ज़्यादा, इचिंग का मतलब ये होता है दोस्तों, कभी कभी छोटे बच्चे खांसते खांसते या सर्दी जुकाम को ज़्यादा हो जाता है, तो जिसके कारण से उनके नोज से लिक्विड निकलने लगता है, जिसके कारण से उनके नोज में इरिटेशन होने लगता है। तो उन सारे सिम्टमों से यह जो मेडिसिन है लिवोसिट्रिजिन आपको बिल्कुल ही आपके बच्चों को तुरंत ही रिलीफ पहुंचाता है दोस्तों। और बात करें दूसरे ड्रग जिसका नाम है मोंटेलुकास दोस्तों, यह एक प्रकार का ल्यूकोट्रीन एंटागोनिस्ट है दोस्तों। यानी ल्यूकोट्रीन दोस्तों यह ऐसा सब्सटेंस है जो हमारे इन्फ्लामेशन को इनहिबिट करता है। अगर ट्रेकिया में या फिर लंग्स में किसी भी प्रकार के छोटे मोटे अगर इन्फ्लामेशन हो गए तो वह इसको यह ट्रीट करता है दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करें कंबाइंड रूप में, तो अगर आपके बच्चे को सर्दी जुकाम बहुत ज़्यादा हो या बहुत रनिंग नोज इचिंग काफ़ी बहुत ज़्यादा हो रहा है तो आप इस ड्रग को ले सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव ड्रग है दोस्तों। चलिए बात करते हैं इसके डोज की। तो अगर दोस्तों आपका बच्चा अगर 6 मंथ से 1 साल के बीच में है तो आप इसे 2.5 ml यानी 2.5 ml दिन में 2 बार दीजिएगा। अगर आपका चाइल्ड 1 साल से 3 साल के बीच में है तो आप इसकी डोज होगी 5 ml दिन में 2 बार। और ये दोस्तों अगर आपका बच्चा 5 से 10 साल के बीच में है तो ये इसकी डोज होगी 5 ml दिन में 3 बार दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। साइड इफ़ेक्ट्स में मेनली नाउजिया, डायरिया, वोमिटिंग और ड्राई माउथ और थोड़ा बहुत हेडेक आपके बच्चों को थोड़ा बहुत हो सकता है। ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगेगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।